بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اے میرے رب میرا سینہ کھول دے اور آسان کر دے میرا کام اور میری زبان کی گرہ کھول دے کہ سمجھ سکے میری بات. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں عمران خان اور میں ہوں حلیمہ ذوالفقار. سحری کی اس خصوصی ٹرانسمیشن میں ایک بار پھر آپ لوگوں کو خوش آمدید کہتے ہیں. امید کرتے ہیں آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. یہ جو بابرکت لمحات ہیں ان میں اللہ تعالیٰ کی نعمتیں سمیٹنے کے لیے اپنے ہاتھ اور اپنی جھولیاں اٹھا لیں, اور جس جس کا بھی خیال دل میں آ رہا ہے اس کے لیے دعا کر لیں. اور ہماری ٹیم کو اور لائف کی ٹیم کو آپ لوگوں نے نہیں بھولنا دعا میں. ہماری بھی یہ دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ آپ جو بھی اللہ تعالیٰ سے ان بابرکت دنوں میں, ان بابرکت راتوں میں مانگ رہے ہیں, وہ اللہ تعالیٰ قبول کریں. آمین. جی حلیمہ, دعاؤں کے اس جرمٹ میں ہم اپنے آج کی سحری کا آغاز کرتے ہیں تلاوت کلام پاک سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. لقد جاء عزيز عليه ما عنتم حريص عزيز عليه ما عنتم حريص فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا وكلت وهو رب
فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ صدق الله العظيم. ما شاء الله. سبحان الله. ناظرین اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یا ایوہ الذین آمنوا اجتنبوا کثیرا من الظن ان بعض الظن اثم. اے ایمان والو بہت سارے گمانوں سے بچو بے شک بعض گمان گناہ ہوتے ہیں. ناظرین دوسروں کے بارے میں اچھا گمان رکھنا ان سے خیر کی اور نیکی کی امید رکھنا حسن ظن کہلاتا ہے. کہتے ہیں کہ حسن ظن سے جاتا کچھ نہیں اور سوئے ظن سے ملتا کچھ نہیں. بالکل. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم خانہ کعبہ کا طواف کر رہے تھے اور فرماتے جا رہے تھے اے کعبہ تو کتنا پاکیزہ ہے, تیری خوشبو کتنی پاکیزہ ہے, تو کتنا معظم ہے اور تو کتنا حرمت والا ہے, مگر اس ذات کی قسم جس کے قبضۂ قدرت میں محمد کی جان ہے, اللہ کے نزدیک ایک مومن اس کے مال اس کے خون اور اس سے حسن ظن رکھنے کی حرمت تیری حرمت سے بھی زیادہ. سبحان اللہ. ناظرین ہم اپنے آج کے پروگرام میں بات کریں گے کہ رمضان ہمیں حسن ظن کا درس دیتا ہے. بالکل. عمران حسن ظن کی یہ ایک قسم حسن اخلاق ہے, اور جب ہم محفل میں بیٹھے ہوتے ہیں تو ہم اکثر یہ دیکھتے ہیں کہ جس انسان کا اخلاق اچھا ہوتا ہے اس کے قریب لوگ آنا شروع ہو جاتے ہیں, اور جو بد اخلاق انسان ہوتا ہے یا جس میں تکبر ہوتا ہے اس سے لوگ آہستہ آہستہ کہہ کے دور جانا شروع ہو جاتے ہیں. حدیث میں بھی بیان کیا گیا ہے کہ سب سے زیادہ کامل ایمان والا مومن وہ ہے جس کا اخلاق سب سے اچھا ہو. تو اخلاق جو ہے وہ حسن ظن کی ایک قسم ہے, ایک صفت ہے. اسی کے بارے میں ہم آج کے اپنی اس ایپیسوڈ میں بات کریں گے. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے دو بہت ہی خاص مہمان, آپ لوگوں سے ان کا تعارف کراتی چلوں. ہمارے جو پہلے مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں پروفیسر ڈاکٹر غلام مصطفیٰ صاحب, بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کی آمد کا. شکریہ ڈاکٹر صاحب. اپنے دوسرے مہمان سے بھی آپ لوگوں کا تعارف کراتی چلوں, ایڈوکیٹ آصف عوان صاحب, بہت شکریہ عوان صاحب آپ کی بھی آمد کا. حلیمہ آخری سحریاں ہیں اور ان کی باتیں اتنی خوبصورت ہوتی ہیں کہ دل کرتا ہے باتیں کرتے ہی چلے جائیں, اور میرا خیال میں جلدی سے ان کی طرف بڑھنا صحیح ہے کہ ان سے زیادہ سے زیادہ, کیونکہ جب ان سے بات کر رہے ہوتے ہیں تو لگتا ہے کہ وقت بہت جلدی سے گزر گیا اور ہم نے بہت سوال پوچھنے تھے جو رہ گئے. بالکل. بے شک ڈاکٹر صاحب آپ سے ہمارا آج کا پہلا سوال, ہم ہمیشہ کہتے ہیں ایک دوسرے سے کہ حسن ظن رکھنا چاہیے, تو آپ سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ ہمیں بتائیں حسن ظن ہوتا کیا ہے اور یہ رمضان سے اس کا کیا تعلق ہے. شکریہ عمران صاحب. لفظ ظن پہلے تو سمجھنا چاہیے, کثرت گمان سے بچنا چاہیے. تو یہ لفظ ظن قرآن مجید میں استعمال ہوا, یہ قرآن مجید کی اصطلاح ہے, اور قرآن مجید میں امام ابن جوزی رحم اللہ فرماتے ہیں کہ پانچ مختلف معنی میں استعمال ہوئی ہیں. خاص طور پر جہاں مومنین کا تذکرہ ہے تو وہاں یہ ظن معنی یقین کے معنی کے میں استعمال ہوا ہے, کہ ان کو اللہ تعالیٰ پر یقین ہوتا ہے کہ انہوں نے اللہ سے ملاقات کرنی ہے آخرت میں, بالآخر انہوں نے اپنے رب کے پاس جانا ہے. جہاں منافقین کے لیے آیا ہے تو وہاں شک کے معنی میں استعمال ہوا ہے, کہ ان کو شک ہی رہتا ہے کہ کیا دوبارہ ہمیں اٹھایا جائے گا کہ نہیں, کیا واقعی قیامت برپا ہونی ہے کہ نہیں, تو مختلف معنی میں استعمال ہوتا ہے. دوسرا یہ جو ہم اردو میں اس کا معنی لیتے ہیں حسن ظن کے ساتھ, تو گمان کا معنی لے لیتے ہیں. تو گمان کی بہرحال دو قسمیں ہیں, ایک اچھا گمان ہے ایک برا گمان ہے. تو اچھا گمان کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں بندے کے گمان کے مطابق ہوں, کہ اگر بندے میرے بارے میں اچھا گمان کریں گے, کہ اگر بندے کو کوئی تکلیف پہنچی ہے, کوئی آزمائش آ گئی ہے, کوئی بیماری لاحق ہو گئی ہے, اس کیفیت میں مومن بندہ کیا سوچے گا؟ وہ یہ سوچے گا کہ اگر مالک نے مجھے کوئی تکلیف پہنچائی ہے تو اس میں بھی میرے لیے کوئی نہ کوئی بہتری رکھی ہوگی, کوئی نہ کوئی اس میں بھی میرے لیے خیر کا پہلو ہوگا. اگر ایمان کمزور ہے, نفاق موجود ہے خدا نخواستہ, تو پھر انسان کیا سوچے گا؟ وہ یہ سوچے گا کہ کیا میرے لیے بیماری ہے, کیا یہ تکلیف مجھے ہی پہنچنی تھی, کیا یہ میرا ہی خسارہ ہونا تھا؟ تو اس کیفیت میں کیا نقصان کیا ہوتا ہے؟ دیکھیے وہ تکلیف اور آزمائش تو انسان پر آنی تھی, وہ آ کے تھی, لیکن جو اللہ تعالیٰ نے اس کو اجر دینا تھا, اس کا جو مرتبہ جو ہے بلند کرنا تھا, اب وہ اس کا رہ جاتا ہے, وہ اس سے محروم رہ جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب لیکن کبھی کبھی انسان مایوس بھی تو ہو جاتا ہے, کہ مایوسی اس کے اوپر طاری ہو جاتی ہے, اتنی مشکلات آ چکی ہوتی ہیں کہ انسان کہتا ہے کہ میرے ساتھ ہی ایسا کیوں ہو رہا ہے, تو اس کے بارے میں بھی بتائیں. جی بہت خوبصورت بات آپ نے کی, بہت اچھا پہلو اس کا آپ نے بیان کیا کہ جو اچھا گمان ہے اب یہ انسان کے اندر امید پیدا کرتا ہے.
अब देखिए तकलीफ़ की हालत में भी अगर इंसान ये सोच रहा है कि अगर मालिक ने मेरे साथ ये किया है तो उसमें भलाई हो, मेरे अगर कोई हेड ने अगर या मेरे प्रिंसिपल साहब ने या मेरा जो भी मुझ पर बड़ा है ऑफिसर है उसने मुझे ऑर्डर दिया ही है तो इसमें कोई बेहतरी होगी, उसने बेहतर सोचा होगा मेरे लिए। तो मेरे लिए क्या है कि मैं खुद मुतमईन रहूँगा, मुझे कोई अजियत नहीं पहुँचेगी उस आजमाइश से गुजरते हुए, उस काम को करते हुए। लेकिन अगर इसके बरक्स मैं नेगेटिव सोचता हूँ, मैं बुरा गुमान करता हूँ, तो फिर मैं अल्लाह से भी राज़ी नहीं हूँ, फिर मैं लोगों से कैसे राज़ी हो सकता हूँ, फिर तो मेरे मसाइल बढ़ते ही जाएंगे। तो इसलिए डॉक्टर साहब, जैसे कि रमज़ान का जो रमज़ान का अल्लाह कहता है कि इसलिए रोज़े फ़र्ज़ किए कि ताकि आप मुत्तकी हो जाएं, तक्वा का हुसूल, तो मुत्तकी कैसे हुस्ने ज़न से दूर हो सकता है? बहुत खूबसूरत बात आपने की। पहली बात तो यह है कि देखें, जो इंसान खुद सच्चा होगा वो दूसरे के बारे में भी अच्छा गुमान रखेगा। क्योंकि ईमान, अल्लाह के पैगंबर से पूछा गया ना कि अयकून अल मोमिनु बखीलन, क्या मोमिन बखील हो सकता है? आपने पाया मुमकिन है। फिर पूछा गया अयकून अल मोमिनु जुबानन, क्या मोमिन बुज़दिल हो सकता है? आपने पाया मुमकिन है। फिर पूछा गया अयकून अल मोमिनु कज़्ज़ाबन, क्या मोमिन झूठा हो सकता है? आपने पाया अल्लाह नहीं। तो ईमान और झूठ जमा नहीं हो सकते। और जो बंदा झूठ बोलेगा उसका गुमान हमेशा बुरा होगा, जो सच बोलेगा वो हमेशा अच्छा गुमान रखेगा। मैं अच्छा हूँ तो मैं लोगों से भी अच्छाई की उम्मीद रखूँगा। और फिर रमज़ान मुबारक, क्योंकि जिस तरह हमने अहदीस में ये बात जानी कि शैतान को बंद कर दिया जाता है, सलासिल में बंद कर दिया जाता है, तो अब ये जो बुरे गुमान होते हैं ये शैतान की तरफ से होते हैं, ये वसवसे होते हैं, वो मुख्तलिफ चालात जी जो शैतान ये डाल रहा होता है। तो अब रमज़ान मुबारक एक ऐसा महीना है कि जिसमें इंसान अपने आप को, अपने दिल को, अपने दिमाग को पाक कर सकता है और अपने आप को इन बुरे ख्यालात से, बुरे गुमानों से बचा सकता है और अच्छे गुमान को अपने अंदर। लेकिन डॉक्टर साहब, कभी कभार ऐसा भी तो होता है कि जो इंसान बहुत ही ज़्यादा दूसरों के बारे में नेक गुमान करता हो कि इससे गलती हो गई होगी या कुछ इस टाइप का, तो लोग उसे बेवकूफ़ समझना शुरू कर देते हैं, उसे बेवकूफ़ बनाना शुरू कर देते हैं। आजकल तो हम माशरे में ये भी बहुत ज़्यादा देखते हैं। यहाँ एक बात याद रखें कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो मोमिन है वो एक बिल से दो बार नहीं डसा जाता। बेशक, बहुत अच्छा। अब एक शख्स का हमें पता है कि वो झूठा है, बेईमान है, धोखेबाज है, तो अब हम उसके बारे में अच्छा गुमान नहीं करेंगे, बल्कि जो शख्स अच्छा है उसके बारे में अच्छा गुमान करेंगे। जहाँ से पहली बार तो हम अच्छा ही गुमान करेंगे हर किसी के बारे में, लेकिन अगर हमें धोखा हो जाता है वहाँ से, तो फिर अल्लाह के रसूल ने यह भी फरमाया कि मोमिन बेवकूफ़ नहीं होता, मोमिन होशियार होता है, समझदार होता है। तो उसमें बहरहाल ये पहलू फिर मद्देनजर रखना चाहिए, खबरदार करने का भी कहा गया है, खबरदार करेंगे। हाँ, और दूसरों को भी अगर इस हवाले से फिर आगाह कर देना चाहिए किसी का इस तरह का अगर वो मामला है तो। बिल्कुल जी इमरान, हमारे नाज़रीन से मैं ये कहना चाहती हूँ कि जिस तरह डॉक्टर साहब ने भी कहा कि मोमिन बेवकूफ़ नहीं होता, तो अगर आप किसी को बेवकूफ़ समझते हैं तो उसको वो सब कुछ नज़र आ रहा होता है, लेकिन बाज़ औक़ात लोग अच्छी नीयत की वजह से चीज़ों को नज़रअंदाज करके आगे बढ़ जाते हैं। तो हम भी आगे बढ़ते हैं। अवान साहब, आपकी तरफ आऊँगी, मुझे बताएँ कि कुरान और हदीस में जो लोग दूसरों के बारे में उससे ज़न रखते हैं उनके बारे में क्या क्या खुशखबरियाँ सुनाई गई हैं, और जो दूसरों के बारे में सोए ज़न रखते हैं वो उनके बारे में बदगुमानियाँ रखते हैं, उनके बारे में क्या वईद सुनाई गई है कुरान पाक? अस्सलाम वालेकुम जी, मिस लीमा बहुत शुक्रिया आपका, इमरान खान साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, और टीवी चैनल का बहुत ज़्यादा शुक्रिया कि इतनी अच्छी सहर ट्रांसमिशन और इतने अच्छे मौजू पे हमें उन्होंने इस मेहमान और हिस्सा बनने का मौका फराहम किया। जो हुस्ने ज़न है ये नेक गुमान है, और इसके बारे में आप देखें ना, हम इबादत करते हैं, रमज़ान का महीना है, हर कोई इबादत में मशगूल है, तो बेहतरीन इबादत कौन सी है? आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान मुबारक है, हदीस मुबारक है कि बेहतरीन इबादत हुस्ने ज़न है। सुभानअल्लाह, ये बेहतरीन इबादत, सूरत इबादत सबसे ज़्यादा हुस्ने ज़न इसको करार दिया बेहतरीन इबादत। और फिर जिस तरह सूए ज़न के बारे में आपने दरियाफ़्त फरमाया, ये सूरह अल-हुजरात की आयत नंबर 12 है, जिसका आगाज़ प्रोग्राम का जिससे आपने किया, उसमें अल्लाह पाक ने फरमाया कि ए ईमान वालो, अब बहुत ज़्यादा गुमानों से भी बचो, क्योंकि बाज़ गुनाह जो हैं वो गुनाह होते हैं। बिल्कुल, तो इसलिए हमें जो है वो अपना गुमान नेक रखना चाहिए, और ये इस वजह से भी ज़रूरी है जिस तरह प्रोफेसर साहब ने भी फरमाया कि अल्लाह ताला हदीस कुदसी में इरशाद फरमाते हैं कि आना इंदा ज़न्ने अब्दी बी फल यज़ुन्नु बी मा यशाउ, कि ए बंदा मैं तेरे गुमान के मुताबिक हूँ। ये अल्लाह एक बंदे से फरमा रहे हैं कि ए बंदा मैं तेरे गुमान के मुताबिक हूँ, अब तेरे ऊपर है, तू जैसा चाहे मेरे साथ गुमान रखे, तू मेरे साथ अच्छा गुमान रखेगा, मैं तेरे साथ अच्छा। उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की ये कॉल भी है कि अल्लाह से जैसा गुमान रखोगे अल्लाह वैसा होगा, और हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का ही ये कॉल मुबारक है कि अगर रोज़े क़यामत अल्लाह ताला ये फरमाए, ऐलान करे कि आज पूरे इंसानों में एक शख्स जन्नत में जाएगा, तो मेरा अल्लाह से ये हुस्ने ज़न है कि वो शख्स मैं हूँ। तो ये हुस्ने ज़न है। अब सवाल ये है कि
आज जो हमारे मतलब व्यूअर्स भी जो देख रहे हैं इस चीज़ को कि कैसे हुस्न ज़न हम अपने अंदर पैदा कर सकते हैं, तो उसके लिए मारूफ स्कॉलर हैं चेयरमैन एक्सलेंसी साहबज़ादा सुल्तान अहमद अली, वो ये टीच करते हैं कि देखें आपके पास जब दूसरा शख्स कोई भी मामला करता है उस मामले के ऊपर जो सबसे पहली सोच आपके जहन में आनी चाहिए उसके बारे में वो पॉजिटिव आनी चाहिए। मिसाल के तौर पे किसी ने आपको कोई चीज़ देने से इनकार किया है तो आप उसके बारे में पहली सोच अपने जहन में पॉजिटिव लाएं कि यार हो सकता है वो मजबूर हो जिसकी वजह से वो चीज़ नहीं दे सकता, हो सकता है उसको मुझसे ज़्यादा इसकी ज़रूरत है, हो सकता है वो चीज़ उसके पास हो ना उस वक्त जब मैंने उसे डिमांड की। पहला जो आपने तसव्वुर उसके बारे में अपने ज़हन में लाना है वो पॉजिटिव लेके आना है, ये हुस्न ज़न है। और इसीलिए ये कहा जाता है कि बी पॉजिटिव बी ग्रेट, कि आप जितना पॉजिटिव होंगे जितना लोगों के बारे में अच्छा सोचेंगे अच्छा उनके बारे में गुमान रखेंगे तो आप एक अच्छा अजीम शख्स भी बनेंगे, और अगर जितना आप बुरा गुमान रखेंगे नेगेटिव थिंकिंग रखेंगे तो वो आपके वजूद को जो है वो चीज़ उस तरफ लेके जाएगी जिससे हमें बचना चाहिए। वैसे भी अवान सब ऐसा है कि देखें ज़िंदगी जीने के दो ही तरीके हैं, या तो आप मायूसियों के घड़े में खुद को गिराते चले जाएं या अल्लाह से अच्छा जन रख के क्या आपने बात उम्मीदों के साथ अपनी ज़िंदगी को आते बढ़ाते क्या बात है। मैं इसको एक शेर में कहना चाहूँगा कि शिकवाए जुल्मत शब से तो कहीं बेहतर था अपने हिस्से का कोई चिराग जलाते जाएं। नेगेटिविटी को ना देखें पॉजिटिविटी को देखें, और इसमें मैं आपके इजाज़त से व्यूअर्स को एक चीज़ बताना चाहूँगा, अगर वो इस चीज़ को सीख लें ये ज़िंदगी उनकी आसान हो जाएगी। हमें दो मक्खियों से सीखना चाहिए, एक मक्खी शहद की है एक मक्खी वो है जो गंदगी के ऊपर जाके बैठती है। अब है ये बात कि एक गंदगी का ढेर है उसके ऊपर एक छोटा सा फूल उगा हुआ है गंदगी के ढेर के ऊपर, जो शहद की मक्खी है वो आएगी वो उस पूरे गंदगी के ढेर को छोड़ के एक छोटे से फूल के ऊपर जाके बैठ जाएगा, लेकिन जो दूसरी मक्खी है वो आएगी वो आपका एक इंसान है, अब इंसान पूरा सेहतमंद है लेकिन एक छोटा सा ज़ख्म है उसके जिस्म में, तो वो जब गंदी मक्खी आएगी गंदगी की मक्खी वो पूरा सेहतमंद जिस्म छोड़ेगी उस ज़ख्म के ऊपर जाके बैठ जाएगी। ये इंसान को अपने जहन में रखना चाहिए कि जब हम किसी से मामला करते हैं तो हम पूरा उसका साफ चेहरा छोड़े होते हैं और एक छोटी सी चीज़ के ऊपर जाके बैठ रहे हैं, हम कौन सा किरदार अदा कर रहे हैं। हमें उस शहद की मक्खी की तरह बनना चाहिए जो पूरी गंदगी छोड़ के उस एक फूल पे जा बैठती है कि यार इसके अंदर कितनी अच्छी ये बात है कि ये लोगों की हमेशा मदद करता है। तो ये हुस्न ज़न की तरफ जाने का एक कुलिया है जो हमने अपने चेयरमैन से सीखा है। बिल्कुल जी, कहा जाता है कि अगर आप चाहते हैं कि आपका नाम जो है आपके मरने के बाद भी दुनिया में बाकी रहे तो लोगों के साथ हुस्न ज़न से पेश आए। अभी वक्त हुआ जाता है एक छोटे से वक्फे का, वक्फे की तरफ चलते हैं, वापस आएंगे गुफ्तगू के सिलसिले को यहीं से आगे बढ़ाएंगे। कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहां चीज़ है क्या लौह कलम तेरे। सुभान अल्लाह। नाज़रीन वक्फे के बाद आपको दोबारा खुश आमदीद कहते हैं, प्रोग्राम का सिलसिला भी जारी है मगर वक्त हुआ है नाते रसूल मकबूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, आइए सुनते हैं आज का नातिया कलाम। शहरे आका की हर एक शान मिसाले देखी, शहरे आका की हर एक शान मिसाले देखी, शहरे आका शहरे आका की हर एक शान मिसाले देखे, मैंने उस शहर की हर चीज़ ही आले देखी, मैंने उस शहर की हर चीज़ ही आले देखी, शहरे आका आपके रौज़ा पे बदली का साया देखा, आपके रौज़ा पे बदली का साया देखा,
मुअत्तर सी फजाए निराले देखी शहरे आका वो जो अश्कों से रवाए लड़ी होती है वो जो अश्कों से रवाए लड़ी होती है एक नजर गुंबद खजरा पे जो डाले देखी एक नजर गुंबद खजरा पे जो डाले देखी शहरे आका काली कमली वो अनवार बिखेरे थे के वहाँ काली कमली ने वो अनवार बिखेरे थे के वहाँ रात भी रात की मानंद ना काली देखी शहरे आका खुली आँखों ने जहाँ रोज़ा की जाली देखी खुली आँखों ने जहाँ की जाली देखी बंद की आँख तो तस्वीर जमाली देखी बंद की आँख तो तस्वीर जमाली देखी शहरे आका जिनकी आका से लगे लौ जिन्हें आका से हो प्यार जिनकी आका से लगे लौ जिन्हें आका से हो प्यार इफ्तखार उनकी कभी झोली न खाली देखी इफ्तखार उनकी कभी झोली न खाली देखी शहरे आका की हर एक शान मिसाले देखी मैंने उस शहर की हर चीज ही आली देखी माशाल्लाह सुभानअल्लाह हलीमा हुस्न जन पे बात हो रही है और ये इतनी खूबसूरत बातें हैं कि दिल करता है बस अपने मेहमानों की बातें सुनते चले जाएं लेकिन हमारा दिल हमेशा मेरी भी छोटी सी आपकी अच्छी बात में अटका रहता है तो आज की अच्छी बात आप हमारे लिए क्या जी आज की अच्छी बात मैं अपने नाज़रीन के लिए ये लेके आई हूँ कि हज़रत अबू दर्दा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया बंदे के मीज़ान में क़यामत के रोज़ इख़लाक़े हसना से ज़्यादा कोई चीज़ भारी नहीं होगी और अल्लाह फोश पकने वालों और
बेहुदा बातें करने वालों को पसंद नहीं करता। यानी जो लोग मैंने जो इससे इमरान अपनी अंडरस्टैंडिंग के मुताबिक जो समझा है कि अगर आप किसी और के बारे में भी गलत बात बोल रहे हैं, फजूल बातें बोल रहे हैं किसी महफिल में बैठ के, तो अल्लाह ताला आपको पसंद नहीं करता। हलीमा, रमज़ान मवासात का महीना है, यानी बंदों से मोहब्बत का महीना है, बंदों से अच्छे मामलात का महीना है। अगर रमज़ान में भी हम हुस्ने ज़न को नहीं अपनाते और सुए ज़न की तरफ रहते हैं, तो यकीनन हम रमज़ान की बरकात हासिल करने में नाकाम हो रहे हैं। तो हमें इस बात को जहन में रखना चाहिए कि क्या जो रमज़ान अल्लाह ने हमें मुहैया कर दिया है, क्या हम उससे कुछ हासिल कर पा रहे हैं कि हम बस उसको बर्बाद किए जा रहे हैं या बस भूख प्यास बर्दाश्त कर रहे हैं। नाज़रीन, हम यहीं से गुफ्तगू का आगाज करेंगे, मगर वक्त पे एक छोटे से वक्फे कर मिलते हैं वक्फे के बाद। जी नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर आप लोगों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। अभी वक्त हुआ जाता है हमारे आज के खूबसूरत से कलाम का, चलते हैं कलाम की तरफ। छुड़ा दिया
माशाल्लाह बहुत खूब। सुभान अल्लाह। गुफ्तगू के सिलसिले को इमरान आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर साहब आपकी तरफ आऊँगी, मुझे बताएंगे कि हुस्ने ज़न फ़र्द और माशरे की ज़िंदगी में क्या अहम किरदार अदा करता है। अरबी का एक बड़ा खूबसूरत शेर और ये अल असर उल जाहिली का शेर है, यानी अल्लाह के पैगंबर की नबूवत से भी पहले का शेर है। बिल्कुल। शायर कहते हैं कि लिसान उन फता निस्फुन व निस्फुन फुआदुहु लम यबका इल्ला सूरतु लहम बदन, कि इंसान आधा उसका दिल है और आधी उसकी ज़बान है, अल्लाह बाकी तो गोश्त और हड्डियाँ ही हैं। बेशक। तो अब ये जो हुस्ने ज़न का मामला है, ये फर्दी तौर पर भी देखा जाए कि अगर मैं हुस्ने ज़न रखने वाला शख्स हूँ तो मेरा हल्का अहबाब खुश होगा। बेशक। बिल्कुल। और मेरी इज्जत करेगा। बेशक। मैं उनकी इज्जत करूँगा। और फिर फ़र्द फ़र्द से ही मुआशरा और मुज्तमा बनता है, इज्तिमाईयत जिसे हम कहते हैं। तो इस्लाम सबसे ज़्यादा जो ज़ोर देता है अगर देखा जाए तो वो ये है कि हमारा मुआशरा जो है वो खूबसूरत होना चाहिए, जिसमें एक दूसरे पर एतबार होना चाहिए, एतमाद होना चाहिए, एक दूसरे की इज़्ज़त होनी चाहिए। और उसके लिए सबसे अहम चीज़ हुस्ने ज़न है कि जब हम किसी के बारे में अच्छा गुमान करेंगे तभी हमारे मुआशरे के अंदर खूबसूरतियाँ पैदा होंगी। और उसके मुकाबले में अगर सूए ज़न है तो फिर सूए ज़न का नतीजा तो फिर यही निकलेगा कि हर शख्स दूसरे से बदगुमान हो जाएगा। और जब वो बदगुमान हो जाएगा तो फिर नतीजा क्या निकलेगा कि माशरे में खूबसूरती ख़त्म हो जाएगी। जहाँ मोहब्बत ने परवान चढ़ना था वहाँ नफ़रत पैदा हो जाएगी। जहाँ पर आपस में उल्फत होनी चाहिए थी वहाँ पर हिक और हसद पैदा हो जाएगा। बिल्कुल। और ये ऐसी बुराइयाँ हैं जो किसी भी माशरे को तबाह करने का सबब बन जाती हैं। तो माशरों का जो इर्तिका है, जिस तरह इब्ने खल्दून रहमहुल्लाह ने भी अपनी किताब में ये लिखा है कि जो इर्तिका करने वाले माशरे हैं, तरक्की पाने वाले माशरे हैं, उनमें हमेशा ये चीज़ होती है कि उनमें हुस्ने जो है वो अखलाक, और जिस तरह अखलाक की तरफ भी आपने इशार वो हदीस आपने बयान फरमाई कि रोज़े क़यामत जो इंसान के आमाल तोले जाएंगे तो उनमें सबसे भारी अमल जो है वो अखलाक होगा। तो ये अखलाक होता क्या है? ये हमारे बिहेवियर्स होते हैं, हमारे मामलात होते हैं, हमारे लेन देन होते हैं। अगर इनके लिहाज से मैं क्लियर हूँ तो एक हदीस मुबारका में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एक खातून का तस्करा किया गया। फरमाया गया कि अल्लाह के पैगंबर ये फ़र्ज नमाज़ें भी पढ़ती है, नफली नमाज़ें भी पढ़ती है, ये फ़र्ज रोज़े भी रखती है, नफली रोज़े भी रखती है, लेकिन अहले मोहल्ला इससे खुश नहीं है। अब फरमाया फ़ाहिया फ़िन नार, ये आग में है। फिर एक और खातून का तस्करा हुआ, फरमाया कि अल्लाह के पैगंबर वो सिर्फ फ़र्ज नमाज़ें पढ़ती है, सिर्फ फ़र्ज रोज़े रखती है, लेकिन उसके अखलाक की वजह से बाकी लोग उससे खुश हैं। तो अब हमारा फ़ाहिया फ़िल जन्नत। तो दो मामलात हैं, एक हमारी इबादत हैं तो इबादत में फ़राइज़ का हिसाब किताब है, और दूसरा मामला हमारे अखलाक है, हमारे मामले हैं, उसमें ज़न है। ये अगर चीज़ें ठीक होंगी हमारी तो थोड़ी इबादत के साथ भी हम जन्नत में चले जाएंगे, लेकिन अगर खुदा ना खास्ता ये मामला हमारे ठीक ना हुए तो नतीजा ये निकलेगा कि बहुत सी बातों के बावजूद भी हम जन्नत में चले जाएंगे। अक्सर आप सब फरमाते हैं ना कि जिसका अखलाक अच्छा है वो क़यामत के दिन मेरे साथ जैसे दो उंगलियाँ जोड़ के आपने कहा कि इतना करीब होगा, मेरे इतने पास होगा, ये खूबसूरत चीज़ है अखलाक के बारे में। बिल्कुल। वो जो एक और फरमान में भी आपने इस तरफ इशारा फरमाया कि तुम में बेहतरीन वो है जिसका अखलाक बेहतर है, और एक में फरमाया कि तुम में बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के साथ बेहतर है। और फिर ये भी था, मई अनफाउ नास खैरुन नास, खैरुन नास मई अनफाउ नास, लोगों में सबसे बेहतरीन वो है जो लोगों के लिए नफे का बायस बनते हैं। तो ये जो हमारी जात से अगर किसी को फायदा पहुंचता है तो ये हमारे लिए बहुत बड़ी खुशनसीबी है, और अगर मैं सिर्फ अपनी जात तक महदूद हूँ तो ये भी अच्छी बात नहीं है। लेकिन खुदा ना खास्ता अगर मेरी ज़ात से किसी को तकलीफ़ पहुंच रही है, अजियत पहुंच रही है, और बदगुमानी का ताल्लुक फिर ज़बान के साथ ही है ना, सूए ज़न का ताल्लुक ज़बान के साथ ही है, और ज़बान को हम फिर जितना चलाते जाएंगे अच्छा चलाएंगे तो भी हमारे लिए कार खैर और बरकत का बायस है ना कि ज़ुबान वैसे वज़न में हल्की है लेकिन इससे पूरी कायनात पूरी दुनिया खरीदी जा सकती है। ऐसे ही ज़बान के जो फिर महालिक भी बहुत ज़्यादा हैं और महासिन भी बहुत ज़्यादा हैं। नाज़रीन, हुस्ने ज़न इबादत है और बदगुमानी को हराम कहा गया है। हुस्ने ज़न से इंसान सिर्फ मुआशरे की तबाही का बायस नहीं बनता, अपनी ज़ात में भी इंतशार का शिकार हो जाता है। हम अपने दूसरे मेहमान की जरा बढ़ते हैं। डॉक्टर साहब ने बहुत अच्छे से हमें बताया कि मुआशरे और फ़र्द की ज़िंदगी में हुस्ने ज़न कितना अहम रोल अदा करता है। आपसे ये है हमारी दरख्वास्त कि हमें तारीख़ इस्लाम में से कोई ऐसा वाक़या जो हुस्ने ज़न की अहमियत पर दलालत करता हो। जी इमरान खान साहब, बहुत शुक्रिया आपका। तारीख़ इस्लाम में एक वाकया ये है कि एक सहाबी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर हुए और अर्ज़ की कि या रसूल अल्लाह, मैं आज आपकी तरफ आ रहा था तो रास्ते में कुआं था,
तो मैं उस कुएं के पास जब पहुंचा तो मैंने सोचा कि जब कोई सवारी वाला शख्स आता होगा तो वो अपनी सवारी कहाँ बांधता होगा, लिहाजा मैंने वहाँ पे एक लकड़ी को ज़मीन में गाड़ दिया ताकि वो आए, उसके साथ रस्सी को बांधे, तसल्ली से पानी पी और चला जाए। तो आपने फरमाया आपने बहुत अच्छा किया। और कुछ देर गुजरी तो एक और सहाबी रसूल आए, तो उन्होंने अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, आज मैं जब आपकी तरफ आ रहा था तो रास्ते में जो कुआँ था मैंने देखा एक लकड़ी गड़ी खड़ी है, तो मुझे लगा कि जो लोग गुजरते होंगे रात अंधेरे में कोई से टकरा के गिर ना जाए तो उनको तकलीफ़ ना हो, तो मैंने ये सोचा तो मैंने उस लकड़ी को निकाल के तो साइड पे रख दिया। तो आपने फरमाया आपने बहुत अच्छा किया। तो अब सहाबा किराम ने बाद में पूछा कि या रसूलल्लाह ये दोनों के काम मुतजाद हैं, तो आपने दोनों को फरमाया आपने अच्छा किया, तो आपने फरमाया ये इनका हुस्न ज़न, ये उनकी अच्छी सोच है किसी के लिए। तो इस तरह से अगर हम अपने वजूद के अंदर हुस्न ज़न को पैदा कर लें, और मैं आपके तवसुत से नाज़रीन जो हमें देख रहे हैं सहर ट्रांसमिशन में और सहरी की तैयारियां भी कर रहे हैं और चीज़ें भी सहरी कर भी रहे हैं बल्कि, तो उनको एक चीज़ ये मैं शेयर करना चाहूँगा कि हुस्न ज़न कैसे सीखा जा सकता है। तो एक वाकया है, अगर आपकी इजाज़त तो खान साहब, तो मैं शेयर करूँगा कि एक, ये कोई ऐसा तारीखी वाकया तो नहीं है लेकिन ये समझने के लिए है कि एक जंगल के अंदर कहत बहुत ज़्यादा पड़ गया, उसमें कोई बारिश ना हुई और जानवर मरने लगे, तो सारे जानवर एक इकट्ठे हुए, उन्होंने आपस में सलाह मशवरा किया कि हम अपना एक नुमाइंदा बनाते हैं और उस नुमाइंदे को भेजते हैं अल्लाह पाक की बारगाह के अंदर, जो जाए और पूछ के आए कि क्या आने वाले दिनों में कोई बारिश भी है या नहीं है, कि हमारा क्या आगे होने वाला है, क्या बनने वाला है। तो उन्होंने अपने तमाम के अंदर से एक हिरन को सेलेक्ट किया, आप जाएँ वो पहाड़ की चोटी के ऊपर और वहाँ पर जाके अल्लाह की बारगाह में कलाम भी करें और पूछें कि या अल्लाह क्या आने वाले दिनों में बारिश है या नहीं है। तो उन्होंने कहा ठीक है, ये हिरन जाएगा पहाड़ की चोटी पे, लेकिन उसने कहा कि मैं आपको साइन कैसे, सिग्नल कैसे दूंगा कि अल्लाह वो हमारी दुआ कबूल हो गई है कि बारिश आने वाली है, या दुआ अल्लाह ने कबूल नहीं की, रिजेक्ट हो गई है। तो उन्होंने कहा कि आप जब पहाड़ से उतरोगे, अगर आप टहल टहल के कूद कूद के उतर रहे होगे पहाड़ से, तो हम समझ जाएंगे दुआ कबूल हो गई है, बारिश आने वाली है, लेकिन अगर आप सर नीचे झुका के अफसरदा टहल खामोशी से नीचे आ रहे होंगे, तो हम समझ जाएंगे दुआ कबूल नहीं हुई, बारिश नहीं आने वाली। वो हरन सर पहाड़ के ऊपर खान साहब चढ़ा और पहाड़ के ऊपर जाके अल्लाह की बारगाह में इसने कहा, या अल्लाह ये हमारे तो काफ़ी कहत साली है, तो क्या आगे आने वाले दिनों में बारिश है, बारिश आएगी? तो अल्लाह ताला ने फरमाया नहीं, बारिश नहीं आएगी। अब मिस हलीमा जब उस हरन ने ये सुना कि बारिश तो कोई नहीं है और मैं ये जाके नीचे बताऊँ अगर उनको, तो वो तो इतने परेशान हो जाए, उसने ये किया कि वो जब वापस आने लगा ना, वो टहल टहल के उठना शुरू हो गया। अब ये वो सिग्नल था कि जी बारिश आएगी, हालांकि अल्लाह ने फरमाया कि बारिश नहीं आएगी। तो वो जानवर देख रहे हैं कि अच्छा ये टहल टहल के आ रहा है, इसका मतलब बारिश आने वाली है। अभी वो पहाड़ के दरमियान में ही पहुंचा था कि बादल आए, बारिश बरसनी शुरू हो गई। वो जब नीचे पहुंचा और उन्होंने कहा अच्छा अल्लाह ने दुआ कबूल कर ली थी, उन्होंने कहा नहीं, अल्लाह ने फरमाया बारिश नहीं होगी। तो उन्होंने कहा फिर ये बारिश कैसे हुई? उन्होंने कहा कि मैं जब नीचे उतरने लगा तो मैंने सोचा कि यार अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना चाहिए, जब तक नीचे उतरने का टाइम है मैं टहल टहल के उतरता हूँ ताकि तुम लोग अल्लाह से अपनी उम्मीद बांध के रखो, मायूस ना हो। और मैं रास्ते में पहुंचा तो मेरी इस नेक गुमानी ने, इस खुश गुमानी ने, इस अल्लाह के साथ अच्छे गुमान ने वो बारिश आ गई। तो हमें भी मायूस नहीं होना चाहिए, मायूस ना, हमें मायूस नहीं, हम बहुत जल्द मायूसी में चले जाते हैं, क्या बनेगा, हर चीज लुट पिट गई, मर गए, ऐसा कुछ नहीं है, हर चीज़ है हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह। पाकिस्तान दुनिया का एक बहुत अच्छा तरक्की याफ्ता मुल्क है, पाकिस्तान दुनिया की सबसे एक स्ट्रॉन्ग पावरफुल हमारी डिफेंस है, 57 इस्लामिक कंट्रीज़ हैं, किसी के पास न्यूक्लियर पावर नहीं, हमारे पास एक स्ट्रॉन्ग डिफेंस है, दुनिया का बड़ा नहरी निज़ाम है, दुनिया की सबसे ज़्यादा यूथ पॉपुलेशन हमारे पास है, जिसमें 40-60% तक यूथ है आपके पास। तो अल्लाह ने बहुत सी नेमतों से नवाजा है। मैं पढ़ रहा था दुनिया में 14 ऐसी चोटियां हैं सर जिनकी हाइट 20,000 फीट से ज़्यादा है, उन 14 में से जो है वो 9 पाकिस्तान के अंदर। तो क्या टूरिज्म और क्या चीज़ें, अल्लाह ने हर चीज़ से आपको नवाजा है, तो मायूस नहीं होना चाहिए, हमें अल्लाह के ऊपर यकीन रखना चाहिए। वो कहते हैं कि होप सस्टेन्स लाइफ, होप बिल्कुल ऐसे है। तो ये हुस्न ज़न है, ये यकीन है और इसी से इंसान आगे जाता है। बिल्कुल, बिल्कुल। नाज़रीन, अल्लाह पे तवक्कुल हुस्न ज़न है और तवक्कुल के बारे में अल्लाह फरमाता है फ़ाइज़ा आज़म तफतवक्कल अलल्लाह इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन। जब तुम कोई इरादा बांध लेते हो फिर अल्लाह पे तवक्कुल करो, अल्लाह तवक्कुल करने वालों को बहुत पसंद करवाता है। हमें चाहिए कि हम अपने अंदर उम्मीद की, यकीन की किरण जगाए रखें, उस पे फिर फल देना, फूल देना, ये अल्लाह का काम है। गुफ्तगू का सिलसिला भी जारी है मगर वक्त तो एक छोटे से वक्फे का, मिलते हैं वक्फे के बाद।
जी नाज़रीन, वक्फे के बाद एक बार फिर से आप लोगों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। आखिरी सेगमेंट है हमारे प्रोग्राम का। वक्त बहुत जल्दी से इमरान निकल जाता है, जल्दी से अपने मेहमानों की तरफ चलूँगी। आपसे डॉक्टर साहब, मेरा आज की सहरी का आखिरी सवाल ये है कि माशरे में हुस्ने ज़न की बहुत ज़्यादा कमी हो गई है, और इस वक्त अगर देखा जाए तो इसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि हम दूसरों के बारे में अच्छा सोचना शुरू कर दें। तो ये कैसे सारे मामला ठीक होंगे, कैसे एक ठीक सिमत में जाएंगे कि हम लोगों के अंदर ये चीज़ पैदा हो जाए? शुक्रिया। जिस तरह हमने पहले भी ये बात वाज़ह की कि जो हुस्ने ज़न है वो एतबार है और सच है, और जो सू ज़न है इसके मुकाबले में वो झूठ है और बदएतमादी है। तो माशरे में हमारा जो सबसे बड़ा अलमिया है वो झूठ है आज। तो सबसे पहले तो हमें इस झूठ को ख़त्म करना पड़ेगा। पहले हम अपनी ज़ात से इसकी इब्तिदा करेंगे। लेकिन जिस तरह हमने पहले हदीस है कि जानी कि अल्लाह के फरमाया कि मोमिन झूठा नहीं हो सकता, तो हर शख्स हम में से आईने में अपने आप को देख सकता है कि मैं कितना मोमिन हूँ, मैं कितना सच बोलता हूँ। यहाँ तक कि ये झूठ एक ऐसी बीमारी है जो मजाक में भी जायज़ नहीं है। एक हदीस मुबारका में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में एक खातून ने मुट्ठी बंद करके अपने बच्चे को बुलाया। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत खूबसूरत। अल्लाह के रसूल ने फौरन पूछा, माँ दफी यदि की, आपके हाथ में क्या है? तो उन्होंने हाथ खोल दिया तो बीच में खजूर थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर तुम्हारा ये हाथ खाली होता तो अल्लाह के यहाँ ये झूठ लिखा जाता। आज हमारा सबसे बड़ा अलमिया यह है कि इसकी इब्तिदा हम घर से ही कर देते हैं। बच्चे को बुलाना है, आओ तुम्हें चीज़ देती हूँ। माँ है, चाहे बाप है, चाहे बड़ा भाई है, बहन है, उसके साथ इसी तरह ही हो रहा होता है। वो बात नहीं मान रहा, कोई ना कोई झूठा उसको जो है वो नारा लगा के, उसको बात लगा के उसको बुला लिया जाता है, और नतीजा ये होता है कि वो बच्चा हमसे सीखना शुरू कर देता है। आप तजर्बा करके देख लें, आप कोई मीठी चीज़ लें उसको खाना शुरू करें, बच्चा आपसे मांगे आप कहें जी कड़वी है, थोड़ी देर बाद आप वही चीज़ उस बच्चे को दे दें, वो बच्चा वही एक्टिंग आपको करके दिखाएगा, वो भी यही कहेगा जी आप उससे मांगे, वो कहेगा जी कड़वी आप ना लें। तो हमारी तरबियत ये बचपन से ऐसा होना शुरू हो जाती है, बदगुमानी भी उसी तरह, फिर झूठ भी, ये सारे मामले। तो शुरू से हमें इसकी इसलाह करनी पड़ेगी। सबसे पहले तो मैं जो खुद ठीक होना पड़े, मैं बाप हूँ, मैं उस्ताद हूँ, मैं मुअल्लिम हूँ, जो भी मेरी हैसियत है माशरे में, मुझे पहले खुद ठीक होना पड़ेगा। मैं वालदा हूँ, मैं सिस्टर हूँ, मेरा जो भी मकाम है, मुझे खुद ठीक होना पड़ेगा। मैं खुद ठीक होऊंगा तो फिर मैं किसी और की इस्लाह कर सकूंगा। डॉक्टर साहब, मैं इस पे एक बहुत खूबसूरत अंग्रेजी के एक पोइट हैं, वो बड़ी खूबसूरत बात कहते हैं कि इफ़ गोल्ड रस्ट व्हाट शैल आयरन डू, अगर सोने को ही जंग लगना शुरू हो जाए तो फिर बेचारा लोहा क्या करेगा। और बिल्कुल बजा फरमा रहे हैं कि बड़े से इस चीज़ की इब्तिदा होनी चाहिए। और इमाम बुखारी रहमतुल्लाह के बारे में एक वाक़या आता है कि जब वो सही बुखारी को तसनीफ़ कर रहे थे तो उन्हें 16 साल लगे इस सही बुखारी को तसनीफ़ करने में। उन्हें मालूम हुआ कि एक शख्स के पास अल्लाह के पैगंबर की हदीस मौजूद है। आपने दूर दराज का सफ़र किया, जब वहाँ पहुँचे तो देखा कि उस शख्स ने अपनी झोली को पकड़ा हुआ है, दामन को पकड़ा हुआ है, और घोड़े को बुला रहा है, और उसकी झोली खाली है। तो आपने उससे हदीस लेना गवारा ना की कि बेजबान जानवर है, वो उसको भी धोखा दे रहा है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं, धोखा है, फिर झूठ है, बेईमानी है। आज आप हम शिकवा कर रहे होते हैं, हम में से हर बंदा शिकवा कर रहा होता है जी रेडी पर आप फ्रूट लेने जाएं तो हमें ठीक नहीं मिलता, रखा हुआ कुछ और होता है। दो तीन दिन पहले की बात, यकीन करें, मैं गया तो उसने कहा जनाब ये 60 रुपये किलो है। तो मैंने कहा जी यहाँ से दे दें। उसने कहा नहीं यहाँ से नहीं, मैं यहाँ से डालूंगा। मैंने कहा जी आप 70 रुपये ले लें। उसने कहा नहीं मैं यहाँ से ही दूंगा और 60 में दूंगा। मैंने कहा आप 80 ले लें यहाँ से दे दें। उसने कहा नहीं जी किसी और से ले लें। क्या सूरत हाल है हमारी? तो ये जो अच्छा गुमान हम फिर कैसे करें? तो ये जब तक झूठ हमसे ख़त्म नहीं होगा सबसे बड़ी बात, और फिर हम सीरत रसूल को नहीं अपनाएंगे, हम कुरान मजीद से रोशनी और रहनुमाई हासिल नहीं करेंगे, तब तक ये बीमारी हमसे दूर नहीं होगी। और हकीकत यह है कि इस बीमारी को दूर करने की अशद ज़रूरत है, वरना खुदा ना खास्ता हमारा माशरा मजीद जो है वो तनज़ुली की तरफ जाता रहेगा। अवान साहब आपकी तरफ आते हैं, आप माशाल्लाह एडवोकेट भी हैं, आप भी ऐसी बहुत सारी चीज़ें अपने आस पास देखते रहते होंगे, आप क्या सोचते हैं कि क्या इसका हल है, कैसे बेहतर किया जा सकता है? जी शुक्रिया खान साहब, इसमें जिसके मिस हलीमा भी इसका जिक्र कर रही थी कि अभी जो जिस वक्त में हम मौजूद हैं इसमें इंसान जो है, जो फ़र्द है, वो अपने ज़ाहिर के ऊपर तो बहुत तवज्जो देता है, अपने ज़ाहिर को ठीक करना, उसकी तालीम और तरबियत का अहतमाम करना, उसको बनाना संवारना। लेकिन जो इंसान का बातिन है, जो इंसान का हकीकी इंसान है, जो इंसान का इनर सेल्फ है, उसकी पाकिजगी, उसके अहतमाम को जो है हम मुकम्मल तौर पर इग्नोर कर देते हैं।
तो जब इंसान अपने ज़ाहिर को संवारता है लेकिन अपने बातिन की तरफ तवज्जो नहीं देता तो वो इनकम्प्लीट है, वो नामुकम्मल होता है। तो हमें ये चाहिए कि हम अपने ज़ाहिर के साथ साथ अपने बातिन को पाक साफ करें। आका पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब 40 साल की उम्र मुबारक के अंदर नबूवत का ऐलान फरमाया तो जब सहाबा जो लोग आए उन्होंने इस्लाम कबूल किया और आपके करीब हुए तो आपने पहले उनके बातिन को पाकीज़ा किया। उस वक्त ना नमाज नाजिल हुई थी, ना रोज़ा था, ना ज़कात था, ना हज थी, ये सारी चीज़ें बाद में आई। तो उस वक्त वो क्या इबादत करते थे, ये चीज़ें तो थी नहीं। कद अफला हमन तज़क्का, जिसने तज़किया कर लिया वो कामयाब हो गया। तो ये जो तज़किया है, जो अपने बातिन की पाकीज़गी है, इसकी तरफ हमें आने की ज़रूरत है। कहते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तज़किया करने वाले हैं, तज़किया करने वाले हैं। और हज़रत सुल्तान बाहू रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि दाल दिल कलू नमाज पढ़ाई हो ना ही तो की होया जे नीति हूँ, लोकन दे विखालर करें भज भज वड़े मसीती हूँ, आरका गिट्टे मल मल धोवें तेरे मन न गई पलीती हूँ, बाज विसाल अल्लाह दे बाहु नीति मूल न नीति हूँ। आपने जाहिर पाक साफ कर लिया। इसी पे बुल्ले शाह साहब फरमाते हैं कि बुल्ले नु लोक मत्ती देंदे जा बै जा विच मसीती, विच मसीता दे की हुंदा जे दिलों नमाज मन दिलों नमाज मन। तो ये है कि आप जाहिर के साथ साथ अपने बातिन को पाक साफ करें तो फिर आप एक मुकम्मल इंसान बन के अपने मुआशरे के अंदर अपना किरदार अदा कर सकते हैं, जिससे आपसे खैर फूटेगी और आपसे जो है वो बेहतरी पैदा हो सकती है। हलीमा, अगर हम अपने आज के प्रोग्राम की आखिरी बात करें तो अरबी का एक मकूला है कि जब किसी इंसान के काम ख़राब हो जाते हैं तो उसके गुमान भी ख़राब हो जाते हैं। बिल्कुल, जैसे एडवोकेट साहब भी कह रहे थे कि जाहिर के साथ बातिन की पाकीज़गी, तो जब तक हम अंदर से ठीक नहीं होंगे, हमारे अंदर का मामला ठीक नहीं होगा, खुदा पे हमारा यकीन, उसके साथ हमारा ताल्लुक, उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हमारा ताल्लुक ठीक नहीं होगा, हम मुआशरे के साथ अच्छे ताल्लुक में कभी भी नहीं रह सकेंगे। और ये रमज़ान की आखिरी साते हैं, रमज़ान गुजरता जा रहा है, हमें ये समझ लेना चाहिए कि रमज़ान का मकसद तकवा का हुसूल है। और जब मुत्तकी हो जाता है, अल्लाह फरमाता है इन्ना अकरमकुम इंदल्लाही अत्काकुम, तुम में से सबसे ज़्यादा अल्लाह के नज़दीक इज़्ज़त वाला वो है जो सबसे बड़ा मुत्तकी है। तो हमें ये सोचना है कि हम क्या हासिल कर रहे हैं और क्या खो रहे हैं। अल्लाह से दुआ है वो हमें और हमारी औलादों को हर गुजरते रमज़ान के साथ कुछ बेहतर सीखने की तौफीक अता फरमाए। आमीन आमीन सुबह आमीन। इमरान बड़े बुरे कहते हैं कि जिसकी चीज़ जाती है उसका ईमान भी जाता है। तो मेरे ख्याल से यही वो वक्त होता है जब हमारे ईमान का टेस्ट होता है कि हमारा कितना मुकम्मल ईमान है अल्लाह ताला पे। जब हमारी चीज़ हमसे कोई दूर हो जाती है, चाहे वो इंसानी है या दुनियावी कोई चीज़ है, तभी हमें अल्लाह ताला से अच्छा गुमान करना चाहिए कि इसमें कोई बेहतरी होगी। और अगर इंसान अगर आपसे इस रमज़ान में या इस रमज़ान से पहले बहुत सारे लोगों के बहुत करीबी लोग चले गए होंगे इस दुनिया से, तो ये गुमान करना चाहिए कि हम भी बहुत जल्दी जाके उनसे अल्लाह ताला की बारगाह में मिलेंगे। अपना बहुत ख्याल रखें, अपने वालदैन का बहुत ख्याल रखें। मुझे, इमरान और हमारी पूरी और लाइफ की टीम को दीजिए इजाज़त। इंशाल्लाह आप लोगों से कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफ़िज़।